नमस्कार दोस्तों, मौसम से जुड़ी सबसे बड़ी खबर। दोस्तों आपको बता दें कि पूरे देश में मानसून लगभग सक्रिय है। भारी बारिश और बाढ़ से कई राज्यों में हाहाकार मचा हुआ है, तो पहाड़ों के लिए मौसम विभाग ने चेतावनी दी है। मैदानी इलाकों से लेकर पहाड़ी राज्यों तक देश के विभिन्न हिस्सों में बारिश से हाहाकार मचा हुआ है। उत्तराखंड में बारिश के चलते पहाड़ दरक रहे हैं, तो वहीं गुजरात और महाराष्ट्र में नदियां उफान पर हैं। दोस्तों आपको बता दें कि मानसून की बारिश से कई राज्यों में राहत लेकर आई, तो कई राज्यों में यह बारिश कहर बनकर बरस रही है। मैदानी इलाकों में उफनती नदियां डरा रही हैं, तो वहीं पहाड़ों पर बारिश के चलते लैंडस्लाइड की घटनाएं सामने आ रही हैं। गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश समेत भारत के कई राज्यों में मौसम की मार झेल रहे हैं। इसी बीच मौसम विभाग ने उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी दी है। उत्तराखंड में भारी बारिश के चलते पहाड़ दरक कर जहां तहां भर कर टूट रहे हैं। वहीं उत्तराखंड में बागेश्वर में सरयू नदी को तेज धार भी डरा रही है। मौसम विभाग ने जानकारी दी है कि 19 से 21 जुलाई के बीच उत्तराखंड के कई इलाकों में भारी बारिश हो सकती है और हिमाचल प्रदेश में भी बारिश का कहर बनकर बरस रही है। दोस्तों मौसम विभाग की माने तो हिमाचल प्रदेश में 20 जुलाई को बहुत भारी बारिश हो सकती है। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर में फ्लैश फ्लड से नाले में उफान आ गया है और पानी के साथ बड़े बड़े पत्थर इस कदर बह रहे हैं मानो सब कुछ बहाकर ले जाएंगे। दोस्तों राजस्थान में भी भारी बारिश हो रही है और कई शहर कुछ घंटे की बारिश में लबालब होते जा रहे हैं। बूंदी में बरसाती नदियां उफान पर हैं। कुरेल नदी पुल के ऊपर से बह रही है। वहीं 1.5 घंटे की बारिश ने राजस्थान के धौलपुर को पानी से भर दिया है। देखते ही देखते पूरा शहर नदी बन गया है और घरों से लेकर कई दुकानों तक पानी घुस गया है। तो दोस्तों आप हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मौसम से जुड़ी हर लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।